subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. टैग टीवी कनाडा अमेरिका की जानिब से कश्मीर न्यूज एंड व्यूज बुलेटिन। कैरिंग द मैसेज ऑफ पीस ब्रदरहुड एंड हैप्पीनेस अराउंड 500 यंगस्टर्स इन श्रीनगर पेडल देयर वे ऑन द बैंक्स ऑफ डल लेक। Named as Pedal for Peace, the race was organized by Jammu and Kashmir Police and was first in more than a year following months of restrictions after the revocation of Article 370 in August 2019 and then COVID-19 induced lockdown from March this year in the valley. Along with promoting the spirit of together, the event also aimed to inculcate a healthy lifestyle among youngsters as they are the future of nation as well as the change makers. I'm very sure that these activities not only promote a spirit of togetherness, they also promote good health and they also promote good habits. You said drug abuse. Yes, definitely these kind of activities which take you towards positivity will definitely discourage the use of drugs and all. This is definitely a right kind of step in this direction. The event included races for sub junior boys and girls, junior boys and girls, senior men and women, and veteran men. The Union Territory's Lieutenant Governor Manoj Sinha was the chief guest during the event. He appeared all enthused to witness such a huge participation of youth, later distributed prizes among winners at Police Golf Course in Srinagar. It's very good, it's feeling fresh and it's good for our health and we can appreciate it because it's good. Events like Pedal for Peace not just play a crucial role in creating awareness about health but also help in strengthening the bond of oneness among people no matter which caste or community they belong to. आप जानते हैं इन गुड टाइम्स 7% जीडीपी स्टेट गवर्नमेंट के लिए कंट्रीब्यूट करती थी, तो उस हिसाब से जो पोस्ट कोविड सिनेरियो हुआ, इट टुक अ बैक सीट टूरिज्म, जिसमें लोगों की अपना मंशा था कि इस की वजह से हमें प्रॉब्लम होगी, रिस्क ऑफ इन्फेक्शन होगा वगैरह, तो हमारे जो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं और उनके जो एडवाइज़र हैं हमारे ऑनरेबल बशीर अहमद खान साहब, उन्होंने एक बड़ा स्ट्रॉन्ग इनिशिएटिव लिया टूरिज्म के तहत, जिसमें हमारे सेक्रेटरी साहब जो हैं सरमद साहब, उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया कि हम जो टूरिज्म की एक्टिविटीज़ हैं वो बैक ऑन द रेल्स लाएंगे। तो उस हिसाब से हमने पहलगाम से की, क्योंकि यहाँ मैक्सिमम नंबर ऑफ होटल्स हैं जिसमें 18,000 के करीब कमरे हैं, कि वहाँ थोड़ा बहुत बिजनेस मिले। It is an invitation to tourists and to people from all over the country and all over the world to come and visit Jammu and Kashmir, come and visit our beautiful valley, come and visit this beautiful Pahalgam.
ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है. ड्यूरिंग दिस कोविड क्राइसिस वी शुड मेक सम एक्टिविटीज़. इससे एक तो हमारा इम्यूनिटी भी बढ़ जाएगी और प्लस एक बहुत दिनों के बाद घरों से बाहर आना, फिर इन एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेना, तो इट्स वेरी गुड स्टेप टुवर्ड्स द प्रमोशन ऑफ टूरिज्म एज वेल एज अ गुड मैसेज फॉर पीपल टू गेट इन्वॉल्व इन द एक्टिविटीज़. ये पूछताछ चलती आ रही है, ये कई सालों से चल रही है, कोई नई बात तो है नहीं. ये पहले भी चल रही थी, कुछ साल पहले ये चंडीगढ़ में भी थी. आज फिर इनने कुछ करेक्शन से कुछ और पूछना था वो भी पूछ लिया. अब इसमें क्या है, आपको क्यों इतनी तकलीफ हो रही है? लेकिन सर उमर कदम ने पॉलिटिकल वेंडेटा है, ये जो अभी क्वेश्चनिंग के लिए आपको बुलाया गया. देखिए फॉर गॉड से, यू ओनली वॉट स्टोरीज, यू नॉट बॉदर्ड अबाउट एनीथिंग एल्स. दे हैव देयर जॉब टू डू, आई हैव माई जॉब टू डू. So there is nothing else to say. Umar sahab ne kaha ki ye political vendetta hai. I am not going to say anything. It is not for me to decide. The court will decide what is to be done. When they put the case in the court, they have their job to do. I have my job to do. So there is nothing you should be worried about. I am not worried. We have a long way to go. We have a long political battle. That battle will continue whether Farooq Abdullah is alive or Farooq Abdullah is dead. Sir, do you think that, sir, do you think that this our fight is for restoration of 370 and 835? Sir, will it weaken your resolve? So therefore that will continue whether Farooq Abdullah is on the stage or not on the stage. That is what will happen. Your resolve about to stand on 370? Our resolve has never changed. Our resolve will never change, even if I have to be hanged. It is the problem of Jammu and Kashmir people. It is not Farooq Abdullah's struggle alone. It is struggle of all our people. Today's question is all about JKCA. Look, they were very nice, they were very kind, and they were very, very good. They had to do their job, and that is what I am glad that they did their job here rather than pulling me to other places. गाँव में रहते हैं, यहाँ पे हमें सेंटर आया है, हम सेंटर सीखने की हमें ट्रेनिंग दी जा रही है. मैम हमारे साथ पूरा कोऑपरेट कर रहे हैं.
तो कुछ लेडीज ऐसी भी होती हैं जिनके घर में कोई रोजगार कमाने वाला नहीं होता है, तो चलो इस सेंटर की वजह से उनके घर में रोजगार भी चलेगा। कई लड़कियां ऐसी हैं जो सीख भी गई हैं, कम से कम चलो पूरी ना भी सीखी तो 15 तो सीख ही जाएंगी, तो वो अपने घर में, हमें ये भी फायदा है कि गवर्नमेंट हमें इसे लोन भी देगी, वो हम मशीन या शॉप अपनी खोल सकते हैं। तो बस सही है, अभी हमने मतलब वुमेन्स के लिए ये सबसे बेस्ट है ये काम। वैसे हमारे यहाँ गांव में पहले आज से पहले सेंटर नहीं आया था, ये सेंटर आया हमारे लेडीज के लिए बहुत अच्छा है, ये हम सीख चुके हैं। हमारी कोशिश है कि जो यहाँ टूरिज़्म का रिवाइवल है बहुत ज़रूरी है, हमारी इकानमी का डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी इस पर मुनासर है। इसके साथ साथ 25-30% लोग कश्मीर के हैं, जम्मू कश्मीर के हैं, जो इस टूरिज़्म के साथ वाबस्ता है। आपको पता है पिछले तकरीबन 6 महीने से तब तक पूरा ठप ही पड़ा था बिकॉज ऑफ कोविड, लेकिन अब हमने छोड़ दिया है टूरिज़्म का रिवाइवल के लिए। हर एकदम कोशिश की जा रही है, वो यहाँ भी अपने लोकल लेवल पर, डोमेस्टिक लेवल पर भी कोशिशें की जा रही हैं और अपने नेशनल लेवल पर भी कोशिशें की जा रही हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने भी वर्ल्ड टूरिज़्म डे मनाया, हमने भी कलकत्ता जाके टूरिज़्म का प्रमोशन करना शुरू कर दिया, अभी वेबिनार 2-3 जो हमने कर दिए महाराष्ट्र टूर ऑपरेटर्स के साथ। उसी कड़ी में ये हमारा एक और प्रोग्राम है कि जो हमारी पहलगाम एक पोटेंशियल डेस्टिनेशन है, टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, इसको रिवाइव करने के लिए, इसको दोबारा उजागर करने के लिए हमने ये एक प्रोग्राम कर दिया है। पहलगाम फेस्टिवल यहाँ चालू हुआ, ये हमारे लिए बहुत खुशकिस्मती है क्योंकि हम टूरिस्ट चाहते हैं यहाँ, टूरिस्ट को हम अपील करते हैं कि वो यहाँ आए, हमारा पहलगाम देखे। हम पूरा एक साल से बैठे हुए हैं यहाँ क्योंकि कोविड-19 चल रहा था यहाँ। अब हम आप साहिबान से गुजारिश कर रहे हैं कि आप आइए, हमारा खूबसूरत जो जगह है पहलगाम वो यहाँ देखिए। हमने यहाँ एग्जीबिशंस लगाए हैं बहुत सारे, आप यहाँ आइए और यहाँ देखिए जी। ये फेस्टिवल इसलिए मनाया गया है यहाँ पे क्योंकि कोविड की वजह से पूरा आप देखेंगे वर्ल्ड वाइड क्राइसिस थे, तो आहिस्ता आहिस्ता ओवरकम हो रहा है। तो टूरिज़्म डिपार्टमेंट की तरफ से जो गाइडलाइंस दी गई है पूरे SOPs फॉलो हो रहे हैं कश्मीर में, तो हम चाहते हैं कि एक बार ये टूरिज़्म फिर रिवाइव हो जाए। जो भी लोग इसको सुन रहे हैं आज, जिन तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है, उनसे यही गुजारिश है कि एक बार आप कश्मीर आइए।